पाइप का साइज बताओ 1 फीट होगी। चलो अब पाइप का साइज बताइए। इधर से दबा देते हैं तो इधर से लगा देते हैं। हाँ इधर से लगा, इधर से भी लगा सकते हैं, कहीं से भी लगा। चलो बंद करो। ये मशीन कर लेते हैं, मशीन के चारों तरफ कर लेते हैं। केयर को ना थोड़ा अंदर रखिए, ये देखिए तो सड़क पे खड़ा है, पेट फूल जाता है ना, पेट फूलने नहीं। अच्छा चार पीछे की साइड कर दीजिए और दूसरा चालू रखना, चालू रखना, चालू ही है। रिकॉर्डिंग चालू है। सर जी यहाँ पे इस तरह माइक्रोमीटर फिट करना है, बरोबर। इस तरह ये माइक्रोमीटर इधर से अलग आएगा, आपको खाली ये लंकी यहाँ पे लगा देना रहेगा। और यहाँ पे 2 लिमिट स्विच लगा हुआ है, एक लंबी डंडी वाला, तो लंबी डंडी वाला इधर लगाना है। इसमें 2 जो बोल्ट दिए हैं इसके अंदर आपको फिट कर देना रहेगा। और उसके नीचे की साइड एक ये अपना लिमिट स्विच लगा हुआ है, उसको ये बोल्ट के साथ में इधर एक नीचे बोल्ट दिया है, देखो मैंने उंगली टच किया है, यहाँ पे बोल्ट टाइट करके। और ये पीछे पिस्टन का जो फेस दिया हुआ है, ये पिस्टन का फेस है, ये देखिए पिस्टन का फेस है। तो इस पर अपने नीचे की साइड यहाँ पे लिमिट स्विच सेट कर देनी है इस तरह से, जो इस पर आ जाए, बरोबर। इतना काम करना रहेगा आपको। और ये जो मोटर है, ये जो मोटर आपकी अलग से आएगी सर, ये मोटर इस तरह फिट कर देना है, 4 बोल्ट इसमें लगा देना रहेगा, आपका मोटर फिट हो जाएगा। और ये अपना टैंक है, ये नीचे की साइड टैंक आएगा, इसमें ऑयल भर देना रहेगा 40 से 45 लीटर, बस इतना हो जाएगा। और अपना पावर सप्लाई अपना देना रहेगा 3 फेज़ देना रहेगा। इसमें 3 फेज़ आएगा। और ये जो पतला वाला वायर आएगा इसमें न्यूट्रल देना रहेगा, अगर न्यूट्रल नहीं दोगे तो चालू नहीं होगा, बस इतना करना रहेगा। बटन के बारे में और ये अपनी इतनी बटन आती है सर, ये ऑन ऑफ है, ऑटो, ये ऑफ हो गया सर, बटन का बराबर। और इससे चालू हो जाता है, ये ऑन हो गया। इसके बाद में मोटर ऑन करने के लिए स्टार्ट करना पड़ेगा। और ये ये डाउन है, बराबर, ये देखिए। और इससे खुलता है अब। और ये अपना जो स्विच है, एक ऑटो है, ऑटो पे भी चला सकते हो, और एक मैनुअल है। मैनुअल यानी जितना आपको दबाना होगा उतना आप दबा सकते हो सर, इस तरह से ये है सर। और ये अपना तीनों 3 फेज़ बता रहा है, रेड येलो ब्लू, यानी कि हमारा तीनों 3 फेज़ आ रहा है, यानी सप्लाई मिल रहा है सर, बस। और इसमें अपना 68 नंबर ऑयल डालना रहेगा मशीन में।